नमस्कार, आप देख रहे हैं टाइम्स न्यूज और मैं हूं आपके साथ छवि। इंदौर पुलिस रेडियो ट्रेनिंग सेंटर में पदस्थ निरीक्षक ने अपने ही कार्यालय में शनिवार दोपहर जहरीला पदार्थ खाकर आत्महत्या करने का कदम उठाया था। समय रहते अन्य पुलिसकर्मियों ने निरीक्षक को गंभीर हालत में एक निजी अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती किया था, जहां रविवार को निरीक्षक की अस्पताल में उपचार के दौरान मौत हो गई। मृतक के पास से पुलिस को कोई सुसाइड नोट नहीं मिला है। परिजनों ने भी किसी प्रकार से कोई भी जानकारी देने से मना कर दिया। हालांकि पुलिस ने मर्ग कायम कर जांच शुरू कर दी है। इंदौर के मल्हारगंज थाना क्षेत्र स्थित पुलिस रेडियो सेंटर में पिछले 5 सालों से निरीक्षक के पद पर पदस्थ पुष्पेंद्र सिंह राणा ने शनिवार को उस समय अपने कार्यालय के परिसर में जहरीला पदार्थ का सेवन कर लिया था, जब दोपहर के समय कम लोग थे। लेकिन बेसुध हालत में पुलिस जवान पुष्पेंद्र राणा की हालत बिगड़ते देखा तो तुरंत एम्बुलेंस से गंभीर हालत में एबी रोड स्थित एक निजी अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती करवाया था। वहीं आज निरीक्षक पुष्पेंद्र राणा की मौत हो गई। हालांकि आत्महत्या के पीछे की वजह तो सीधे तौर पर सामने नहीं आई है। वहीं पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। क्या नाम था इनका? पुष्पेंद्र सिंह राणा। क्या उम्र थी? 51 साल। कहाँ रहते थे ये? वायरलेस में नौकरी करते थे और वहाँ पॉइजन खाया था, तो इलाज के दौरान आज डेथ हो गई। पॉइजन कहाँ खाया था इन्होंने? अब पॉइजन तो उसमें रिकॉर्ड घर पे खाया था, ऑफिस में कहाँ खाया? रिकॉर्ड के अनुसार तो ऑफिस का लिखा है इसमें। अच्छा, जी जी, हाँ रहने दीजिए। है ना? कौन लेके पहुँचा था अस्पताल इनको? परिवार के लोग गए। अच्छा, क्या कोई आरोप लगाया कि? अभी कुछ नहीं लगाया, अब आगे जांच कर रहे हैं, जो आगे पाया जाएगा। कहाँ पदस्थ थे ये? वायरलेस में। किस पद पे थे? इंस्पेक्टर थे। कहाँ रहते थे ये? वही पुलिस क्वार्टर में। कोई सुसाइड नोट मिला हो, कोई वजह आई हो सामने? नहीं, अब आगे देखते हैं। अब अभी तो हमको खबर मिली कि डेथ हो गई, तो हम थाने से सीधे अस्पताल आए। अस्पताल से कागज तैयार करके अब इनके पीएम करवाएंगे। इनका जो है आगे कौन सा पदार्थ खाया, किस वजह से खाया, आगे जैसे जैसे जांच खाया जहरीला पदार्थ? हाँ, जहरीला पदार्थ खाया, अज्ञात है। आपका नाम बताओ। मेरा नाम रविशंकर द्विवेदी है, SI। टाइम न्यूज देखिए अब आपके मोबाइल और स्मार्ट टीवी पर लाइव प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।